तो दोस्तों ये अपाची BS6 है, इसके चक्के में आवाज आ रही है, गाड़ी वाला बड़े परेशान और इसमें सिर्फ छोटी दिक्कत है, इसका सिर्फ डिस्पाइट कटा है, आवाज सुना रहे हैं आपको। ये आवाज क्यों आ रही है? सिर्फ डिस्पाइट कटा, अभी खोल ले रहे हैं तो बता रहे इसमें क्या दिक्कत है। ये इसका डिस्पाइट एकदम कट गया, ये वाला देखिए पुराना, ये नया। अब ये नया लगाएंगे तो आपको आवाज सुनाएंगे। मैंने इसका डिस्पाइट बदल दिया, अब ये आवाज करना बंद हो गई है, आवाज करना इसकी बंद हो गई है और ब्रेक भी इसकी सही लग रही है। इसमें अब कोई दिक्कत नहीं है, आपको आवाज एक बार सुना देता हूँ। देखिए दोस्तों, आवाज बिल्कुल नहीं कर रही है अब ये, अब एक नंबर हो गई है।